ना हम बड़े गलत साइड पर निकल चुके हैं बहुत गलत साइड पर निकल गए हमें उस साइड पर जाना नहीं चाहिए था हमें उधर उधर रुख ही नहीं करना चाहिए था जिधर हम आज चले गए हजरत जी तमाशा ही लग गया तमाशा ही लग गया छप्पन मुल्क इस्लामी उनमें इस एटमी ताकत जो है वो पाकिस्तानी है और कोई भी नहीं है लेकिन ये मुल्क पाकिस्तान को शायद किसी की नज़र लग गई वो कहा था ना किसी ने कि अगर किसी मुल्क को तोड़ना है ना तो उसके अंदर ख़राबी पैदा करो बाहर से नहीं हो सकती जिस मुल्क पाकिस्तान से पचहत्तर साल आलम कुफर डरता रहा उस मुल्क के अंदर ही उस मुल्क के रहने वालों ने उस मुल्क का बिड़ा गर्क कर दिया हज़रत जी जो जंगे पहले लड़ी जाती थी ना अब वो जंगे हमारे फ़ौजी लड़ते हैं हम घरों में बैठे होते हैं लेकिन हमारे फौजी जो हैं हमारे सिपाही जो है वो बार्डर पर खड़े होकर हमारी हिफाजत कर रहे होते हैं अगर वो ना ना होते हज़रत आप मुझे एक भी ईद मना के दिखाएँ आज जितना भी बंदे ये ज़ुबान तराजियाँ कर रहे हैं अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वो फौज जो है न वो एक बंदा नहीं है एक बंदे का नाम फौज नहीं है ये वो फौज है जिसको देखकर पूरी दुनिया कांप जाती है लेकिन हमने क्या किया उनके साथ जी हमने उन पर डंडे बरसाए लेकिन ये उनकी उनकी बर्दाश्त थी कि उन्होंने आगे से कुछ नहीं किया मैंने भी देखा और खून के आंसू रोया कि यार ये कितना जिहालत है कि एक बंदे के लिए तुम इतना कुछ कर रहे हो तो यार भाई अगर तुम्हारा बस चलता है ये मैं गैर सियासी बात कर रहा हूँ और इस चीज़ की जरूरत है हमें अगर भाई तुम लोगों का बस चलता है तो तुम जाके उस बंदे को लेकर आओ वो जगह जहाँ पर बैठा हुआ है ये क्या बात हुई कि यार आपने पूरे पाकिस्तान को ही जला के रख दिया आपने मुल्क पाकिस्तान का बेड़ा ही गर्क कर दिया मुल्क पाकिस्तान को वो वो नुकसान पहुँचाया जो पचहत्तर साल में आलम कुफर न पहुंचा सका आपने पाकिस्तान की उस उस इमलाक को जला दिया जिन्होंने आलम कुफर को हिला के रख दिया था और बड़े फ़खर से कह रहे हो कि हमने ये भी कर दिया हमने वो भी कर दिया क्या किया यार आपने सिर्फ़ यहाँ पर मैं यही कहना चाहूँगा हजरत जी जितना भी नुकसान हुआ है ना उसके लिए तैयार हो जाए वो भरपाई हम नहीं करनी है वो किसी और ने नहीं करनी अब महंगाई और बढ़ेगी अब टैक्स और लगेंगे जितना चीज़ें जलाई गई हैं वो सारी नहीं लगेंगी वो कौन ला कर देगा हम ला कर देंगे वो हमारे पैसों से जाएंगी उधर इन चीज़ों से भी तो बचना चाहिए था हमें हमने अपने मुल्क को बदनाम करके रख दिया आज मुसलमान आपस में लड़ रहे हैं आज मुसलमानों को एक दूसरे का ख्याल ही नहीं है बस हर बंदा जो है ना बस जिस तरह जिसकी सोच है वो उस तरह चल रहा है वो अपनी सोच के मुताबिक हज़रत जी काम कर रहे हैं लेकिन किसी को किसी का ख्याल नहीं है किसी को ये नहीं पता कि हज़रत हम क्या कर रहे हैं किसी को ये नहीं पता कि हमने कितना बड़े बड़े गुनाह कर रखे हैं हजरत जी ये हकीकत बात है जो बंदा हमें अच्छा लगता है ना उसकी सारी बुराइयां हम भूल जाते हैं एक भी बुराई हमें याद नहीं रहती जो हमें अच्छा लगता है और जो हमें बुरा लगता है उसकी सारी अच्छाइयां हम भूल जाते हैं ऐसे ही है कि आज हजरत आज जी एक कुत्ता ऊपर चढ़ा नीचे से सारे उसको भौंक रहे हैं कल को कोई और चढ़ेगा नीचे से फिर सारे उसको भोंक ये तो चल रहा है ये तो सब कुछ ऐसे ही चलता रहेगा लेकिन हम हम अपने आप से पूछें कि यार हम कितना ठीक है हम अपने आप से पूछें कि हमने खुद कितना कुछ किया है क्या हमने अच्छा किया क्या हमने बुरा किया और हमें ये सोचना चाहिए कि अगर आज हमारे बच्चे हमारे नाफरमान हो रहे तो क्यों हो रहे हैं ये दीन से दूरी है दुनिया में दो तरह के इलम है ये आखिरी बात है एक दीनी और एक दुनियावी अगर इनको हम ज़रा बारीकी से समझे तो ये हमें बहुत बड़ी बात देते हैं कि दीनी इलम पढ़ने के लिए जब बच्चा मदरसे जाता है ना तो किताबों को सीने से लगा के जाता है दुनियावी इलम हासिल करने के लिए जब बच्चा जाता है ना तो इलम को रेड़ के ले जा रहा होता है एक बात दूसरी जब बच्चा दीन का तालब इलम होता है तो वो डरता है कि कहीं माँ बाप मुझसे नाराज ना हो जाए कहीं मेरी दुनिया व आखरत तबाह ना हो जाए और जो दुनियावी इलम हासिल करता है मैं उसको गलत नहीं कहता लेकिन जो बंदा सिर्फ दुनियावी इलम हासिल करता है उसके माँ बाप उससे डरते हैं कि कहीं हमारा बच्चा हमें घर से बाहर ना निकाल दे जो आज हो रहा है तो हमें इसका भी एहतमाम करना चाहिए कि हम अपने बच्चों को दीनी तालीम भी दें ताकि उनको पता चले कि माँ बाप का मकाम क्या है उनका मरतबा क्या है तो ये पिछले जुमा भी यही मौजू था आज भी था और अब ख़त्म हो गया और इसका निचोड़ और लुबे लबाव ये था कि माँ बाप के साथ मोहब्बत करें यह ज़िंदगी में बार बार नहीं आते एक बार ही आते हैं ये किसी दुकान पर दस्तियाब नहीं है सब कुछ दोबारा मिल जाएगा आपकी इज्जत है ख़राब हो जाए दोबारा आ जाएगी पैसा है ख़त्म हो जाए दोबारा आ जाएगा दुकान है टूट जाए गिर जाए फिर बन जाएगी बच्चा है फौत हो गया और आ जाएगा बीवी है चली गई और आ जाएगी लेकिन माँ बाप चले गए ना वो वापस नहीं आएंगे ये ज़िंदगी में एक बार ही मिलते हैं तो अपने माँ बाप का अदब एहतराम करें उनका ख़्याल करें जिनके वालदान जिंदा क्या उनकी खिदमत किया करें और जिनके वालदे इस दुनिया से चले गए हैं उनकी क़बरों पर जाकर उनकी जियारत किया करें उनके लिए ईसार सवाब किया करें वो मालैया अलबलामू मुबी